तो एक बार फिर से आपकी दोस्त रीना त्यागी। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आप सबके लिए एक कविता लेके आई हूँ। मैंने अपनी सभी फ्रेंड्स को और सभी बहनों को मद्देनज़र रखते हुए इस कविता को लिखा है और ये कविता काफ़ी अच्छी है। जैसे कि सावन का महीना चल रहा है तो मैंने उसी को सोच समझ कर ये कविता लिखी है। ये काफ़ी पसंद आएगी आप सबको। तो मैं अब अपनी कविता शुरू करती हूँ। सावन आया साथ में बचपन और मायके की याद भी लाया। सावन आया साथ में बचपन और मायके की याद भी लाया। सहेली के साथ झूला झूलना जो सावन के मल्हार गाती है। सहेली के साथ झूला झूलना जो सावन के मल्हार गाती है। ए सहेली तेरी बहुत याद आती है। तेरा मेरे घर आना, मेरा तेरे घर जाना, गेट पर चलू चलू करते रहना, घंटों बातें याद आती हैं। ए सहेली मुझे तेरी बहुत याद आती है। स्कूल में तेरा वो लंच में रखा अचार याद आया। अब की बार ये सावन तेरी याद क्यों लाया। बहन की शादी में सब नाच गा रहे थे। पैर तो मेरा भी थिरक रहा था पर किसी कोने में मेरा कलेजा टूट रहा था। वो बचपन की यादें अचानक कहीं खो सी गई। यह सोच मन को बेचैन करती है। ए बहन तेरी बहुत याद आती है। कोई हमसे पूछे हमने क्या क्या छोड़ा। यह सोच कलेजा थरथराता है। अपना गांव और अपना बचपन बहुत याद आता है। जो बहन छोटी छोटी चीज़ों पर लड़ा करती थी वो बातें धुंधली हो गई हैं। जब मैं विदा होकर चली बहन रोने लगी, तब पता चला बहन भी बड़ी हो गई है। भाई भी किसी कोने में मुंह छिपाकर रोता है। कब आओगी बहन यह कहकर आंसू पोंछ कर सोता है। सावन आया साथ में मायके व बचपन की याद भी लाया। लगता था जब विदा होकर जाऊंगी तो पापा नहीं रोएंगे। मुझे क्या पता था कि वो मेरी याद में कई रात नहीं सोएंगे। जिन भाई बहनों को कभी अपने लगाए पोछे में घुसने तक ना दिया, आज ये सोच मुस्कुराती हूँ। आज ससुराल में उनके इंतजार में पूरा घर चमकाती। मेरा लाडला भतीजा भाभी से ज़्यादा हमें प्यार करता था। बुआ करते जिसकी जुबान नहीं थकती थी। उसे खिलाते खिलाते कब सुबह से शाम हो गई पता भी ना चलती थी। छोटी बहन का लड़ना याद आया। बड़ी बहन का प्यार से समझाना याद आया। अब तो माँ भी हमारी राह तकती है। ए मेरे घर मुझे तेरी बहुत याद आती है। अब तो एक दूजे से मिलना भी नहीं होता। मायके में कभी तुम तो कभी मैं नहीं होती। कब मिलना होगा ये गलियाँ भी ना बतलाती। जहाँ हमारे होने से तीज पर रौनक हुआ करती थी, आज वो पेड़ और झूले सुनसान पड़े हैं। घर व गलियाँ तो वही हैं पर त्योहार फीके पड़े हैं। अब की छुट्टियों में मायके जाऊंगी ये सोच कर रखा था। ससुराल की जिम्मेदारी में इतनी जल्दी छुट्टी ख़त्म हो जाएंगी ये पता ही नहीं था। बस अब तो सबको याद करके मुस्कुराती हूँ। कोई नहीं बाद में होगा जाना ये सोचकर मैं सो जाती हूँ। अब की बार ये सावन क्या कर गया पता नहीं किस किस की याद दिला गया। अगर आपको ये मेरी कविता पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी कविता को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। मुझे बताएं आपको ये कविता मेरी कैसी लगी। धन्यवाद।